अरे दीदी ये ब्रेड किस लिए लेकर आई हो? अरे तुम्हें नहीं मालूम, आज मेरे यूट्यूब पे 200 के कंप्लीट हो गए हैं। वाह दीदी कांग्रेचुलेशन, हम भी खाएंगे गुलाब जामुन। चलो तो फिर बना लेते हैं। तेरे कल में हूँ, आज मैं हूँ, मैं तेरी सांसों के साज में हूँ। आंखें झुका के सुन ले मुझे तो, मैं तेरे दिल की आवाज में हूँ। तू ये लो गर्मा गर्म गुलाब जामुन। तू है। अरे यार दीदी ये तो बहुत ज्यादा टेस्टी है, आधी में मुझे तो बहुत ज्यादा टेस्टी है। गाइस दीदी के जल्दी से 1 मिलियन करा दो ताकि हम लोगों को पार्टी मिल सके। जल्दी से करा दो।